क्या आपको खांसी ने परेशान कर रखा है? तो आज जानिए एक असरदार होम्योपैथिक सिरप के बारे में। एसबीएल स्टोबाल कफ सिरप। यह सिरप सूखी और बलगमी दोनों तरह की खांसी में राहत देता है। गले की खराश, जलन और आवाज बैठने जैसी समस्याओं में भी ये फायदेमंद है। इसमें है आइपेक्युएन्हा, ब्रायोनिया, ड्रोजेरा और जस्टिशिया अधतोड़ा जैसी प्राकृतिक दवाएं जो खांसी की जड़ पर काम करती है और सांस की नलियों को साफ करती है।